जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, आपके जानवर ठीक होंगे। अल्लाह पाक हम सब को और हमारे जानवरों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में जानवरों में काली ज़ीरी के ऐसे ज़बरदस्त फ़ायदे बताएंगे जिससे हमारे अक्सर फार्मर भाई नावाकिफ़ हैं और वो अपने जानवरों की खुराक में काली ज़ीरी या काली जीरी का इस्तेमाल नहीं करते। लेकिन इंशाल्लाह आज की हमारी ये वीडियो देखने के बाद आप अपने जानवरों को हमारे बताए हुए तरीके से काली ज़ीरी ज़रूर इस्तेमाल करवाया करेंगे, क्योंकि दोस्तों अल्लाह ताला ने इसके अंदर खूबियाँ ही ऐसी रखी हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप सब भाइयों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और कमेंट्स में अपनी राय पेश करें। दोस्तों, हमारे तजर्बे के मुताबिक इस दौर में चारे से लेकर वनडे तक कोई भी चीज़ मिलावट से पाक नहीं है। ऐसे में काली ज़ीरी जानवरों में आब हयात का दर्जा रखती है। दोस्तों, अगर जानवरों के हवाले से बात की जाए तो जानवरों में वाईबादी, मैदे के तमाम तकलीफ़ और बीमारियों का हल, जिल्द की खारिश, साड़ू, मुंह और नाक से पानी बहना, दूध से बदबू आना, जोड़ों में दर्द, मुंह सड़ी, हवाने की सोजिश और पेट के कीड़ों का खात्मा और ऐसे बहुत सारे मसाइल का हल अल्लाह ताला ने इसमें मौजूद रखा है काली ज़ीरी में। दोस्तों, अगर आप अपने जानवरों को काली ज़ीरी का इस्तेमाल करवाएं तो इंशाल्लाह आपके जानवर इन बीमारियों से महफूज रहेंगे। अब आपको काली ज़ीरी जानवर को इस्तेमाल करवाने का तरीका और इसकी दुरुस्त मकदार बताएंगे। दोस्तों, जो हमारे पास बड़े जानवर होते हैं यानी गाय या भैंस, इनको आप गर्मी के मौसम में 50 ग्राम काली ज़ीरी सरसों के तेल में मिक्स करके महीने में 2 बार इस्तेमाल करवा सकते हैं। और दोस्तों, सर्दियों के मौसम में आप महीने में 3 बार इस्तेमाल करवा सकते हैं। वहाँ आपने सरसों के तेल की जगह देसी घी या डालडा घी इस्तेमाल करवाना है। डालडा घी या देसी घी में आप काली ज़ीरी मिक्स करके अपने जानवरों को इस्तेमाल करवा सकते हैं सर्दियों में। और दोस्तों, जो हमारे पास छोटे जानवर होते हैं, भेड़ियाँ, बकरियाँ, उनको आप 10 ग्राम इस्तेमाल करवा सकते हैं इसी तरीके से। और जो हमारे कटरे, बछड़े, कटरियाँ, बछड़ियाँ होती हैं, उनको आप 15 से 20 ग्राम इस्तेमाल करवा सकते हैं गर्मियों में सरसों के तेल में मिक्स करके, और सर्दियों में डालडा घी या देसी घी में मिक्स करके आपने इस्तेमाल करवाना है ऐसे ही जानवरों को। और दोस्तों, इस बात का आपने ख्याल ज़रूर करना है कि आपने काली ज़ीरी का इस्तेमाल गब्बन जानवर को बिल्कुल भी नहीं करवाना, क्योंकि इसकी तासीर बहुत गर्म होती है। और दोस्तों, इसके साथ जो जानवर गर्मी के मौसम में ज़्यादा गर्मी करता हो, उस जानवर को भी आपने काली ज़ीरी का इस्तेमाल नहीं करवाना गर्मियों में। बाकी जानवरों को आप इस्तेमाल करवा सकते हैं। दोस्तों, काली ज़ीरी के इस्तेमाल से इंशाल्लाह आपका जानवर सेहतमंद रहेगा, सारे बीमारियों से महफूज रहेगा। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी छोटी सी वीडियो। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो एक छोटा सा लाइक ज़रूर कर दें और कमेंट में अपनी राय पेश करें।